हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सीमा स्मार्ट किचन। आजकल के मौसम में हमें समझ में नहीं आता है क्या बनाएं। सब्जी का बहुत प्रॉब्लम होता है, तो चलिए आज हम बनाते हैं पोटैटो चिप्स से 5 मिनट में बन जाने वाली सूखी सब्जी। पर रेसिपी स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए देर नहीं करते हैं, बनाते हैं पोटैटो चिप्स से सब्जी। ये है पोटैटो चिप्स की सब्जी के इंग्रेडिएंट। आप इस तरह का कोई भी पोटैटो चिप्स ले सकते हैं, किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, पर हमें इसमें सॉल्टेड फ्लेवर वाला सिंपल चिप्स ही लेना है। एक पैन या कढ़ाई में 2 टेबलस्पून ऑयल को गर्म कर लीजिए। इसमें अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और जीरे का पेस्ट डाल दीजिए। इसे चला लीजिए। जब ये थोड़ा सा ब्राउन हो जाए तब इसमें चॉप्ड किए हुए प्याज डाल देने हैं। प्याज को चलाते हुए भून लीजिए। जैसे ही इसका कलर चेंज हो जाए इसमें हल्दी, लाल मिर्च और धनिया पाउडर डाल दीजिए और तुरंत ही इसमें डाल दीजिए चॉप किए हुए टमाटर। इन सभी को थोड़ी देर और भून लीजिए। फिर इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए। नमक ध्यान से डालिए क्योंकि ऑलरेडी वेफर्स में नमक होता है। ढक के टमाटर को थोड़ा सा कुक कर लेना है और तुरंत ही इसमें डाल देना है थोड़ा सा गरम मसाला या फिर सब्जी मसाला। मसाला अच्छे से मिक्स कर लीजिए और तुरंत ही इसमें डाल दीजिए 2 कप पोटैटो वेफर्स। आप चाहे तो गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा बचा सकते हैं। इसे अच्छे से चला लीजिए। अब इस सब्जी में ऊपर से डाल दीजिए हरा धनिया और हमें इसके ऊपर थोड़ा सा पानी छिड़कना है। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, इसकी ग्रेवी वाली सब्जी अलग टाइप से बनती है। हम यहाँ पे सूखी सब्जी बना रहे हैं, इसलिए आप चाहे तो 3 से 4 चम्मच या फिर 5 चम्मच पानी छिड़क दीजिए। ढक दीजिए। 1 मिनट के बाद सब्जी तैयार है। लीजिए, अब इसे सर्व कीजिए पराठे के साथ, पूरी के साथ या फिर चपाती के साथ। बच्चों के टिफिन में भी दे सकते हैं। ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और बहुत जल्दी बन जाती है। देखिए, वेफर्स ऑलरेडी कुक थे इसलिए तुरंत तैयार हो गई। आप इसे जरूर बनाएं और अपने एक्सपीरियंस शेयर कीजिए। और अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, न्यू अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय।